लूज रखेंगे। सिमरन ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ओ ब्रीद इन, ब्रीद आउट। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. वेरी गुड। कहीं कोई पेन तो नहीं है। अब आप सीधे होकर लेट जाएंगे, फेस ऊपर। लूज रखेंगे। वेरी गुड। ये हाथ में दर्द है मेरे को थोड़ा सा ना। कब से है मतलब काफ़ी टाइम से। इसमें मैं अगर वेट भी उठाती हूँ ना तो मुझे ये चीज़ दर्द होता है जॉइंट में। चलो ठीक है। ये टाइट है ना, इसीलिए वहाँ पे दर्द होता है। पूरी मसल्स आपकी टाइट है। हो सकता है ये एक्सरसाइज करने से तूने जिम नया नया वाला जॉइन करा है इससे। ठीक है। लूज रखेंगे। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। कहीं को दर्द तो नहीं? ये वाले में थोड़ा दर्द होता करते टाइम, अभी नहीं हुआ। लूज रखो। लूज रखेंगे। ठीक है। लूज, लूज। बहुत टाइट है आपकी ये काफ। लूज, वेरी गुड। लूज, लूज, लूज रखो। लूज, लूज, लूज। साइड ले लीजिए मेरी। हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है। हाँ, बहुत तक आ गया। वेरी गुड। दबाते रखें। लूज रखेंगे। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। इधर देखो क्या हो रहा चल के देख लो कहीं पेन तो नहीं। यहाँ तक है। राइट कर रहे हैं। आए। लूज रखेंगे। थोड़ा आगे लाओ, दिख जाए। हाँ
कुछ हो रहा है यहाँ पे। कुछ हुआ है यहाँ पे? ठीक है। क्या हुआ? ठीक है अभी? हाँ ठीक है। सर हल्का होगा? हाँ हुआ। ठीक है। नज़ला तो नहीं रहता? क्या? नज़ला तो नहीं रहता? मतलब? जुकाम, होता है। एलर्जी होती है? बहुत होती है? बहुत तो नहीं बट हाँ होती थोड़ा है। नीचे हो जाएंगे। इसको नीचे ले जाओ, लेके जाओ नीचे। बस। नेक हल्की लग रही है आपको? दोनों नीज को बेंड कर लो। वेरी गुड। और हाथ सर के पीछे रखेंगे दोनों इस तरीके से। हाथ पकड़ कर रखेंगे, बॉडी को लूज रखो। बॉडी लूज रखो, हाथ पकड़ के, बॉडी लूज, बॉडी लूज, बॉडी लूज, बॉडी लूज। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। यहीं पे लेट जाएंगे। सिमरन, आप मेरे पास आई थी नेक पेन और बैक पेन को लेकर, और नेक का पेन जो था आपका काफ़ी दिनों से आपको परेशान कर रहा था। आप सिंगर भी हैं, वॉइस रिकॉर्ड भी करते होंगे, माइक कई बार ऊपर होता होगा, कई बार नीचे होता होगा। तो जो ये नेक की जो प्रॉब्लम्स आ रही थी, इससे आपका काम भी काफ़ी इम्पैक्ट हो रहा था। अभी मैंने एक कायरो का सेशन किया है आपको, आप मुझे बताओ एक सेशन के बाद आपको कितना रिलीफ मिला? काफ़ी हद तक मतलब मुझे रिलीफ लग रहा है, यहाँ पे हल्कापन लग रहा है बहुत। और जैसे ये स्टिफनेस थी ना, और ये बैक में भी जैसे स्टिफनेस थी थोड़ा सा, तो वो भी काफ़ी मतलब हल्का लग रहा है। ओके, थैंक यू। थैंक यू। अभी तो सारा डर निकल गया ना? अभी तो मूवी वाले सीन क्रिएट नहीं हुए ना? अभी करने के बाद उस टाइम पे थोड़ा सा लगता है, हॉरेबल तो होता ही है कि ना, कि किसी का नेक पकड़ा और वहाँ से आवाज़ें आ रही हैं। वही तो, बाकी तो मुझे कोई इतना वो नहीं था, मेरे को बस सबसे ज्यादा नेक का था। मैंने कहा मैं सब करवा लूँगी, नेक नहीं करवाऊंगी। कायरो का मतलब ही है कि आपका नीचे पैर से लेकर नेक तक का करना होता है। अब एक पार्ट को आप अगर उसको एडजस्ट कर रहे हो ना, तो वो फिर वही होगा। सबसे ज़्यादा डिस्फंक्शन भी नेक में थे।